नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद ठाकुर और आप देख रहे हैं स्मार्ट प्रोडक्ट कैफ़े यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप सभी जानते हो कि सर्दियों के मौसम में चाहे नहाने की बात हो, हाथ मुंह धोने की बात हो या फिर किचन में बर्तनों को साफ़ करना हो, इन सभी कामों को करने के लिए गर्म पानी बहुत ही काम आता है। और गर्म पानी करने के लिए वाटर हीटर और गीज़र बेस्ट होते हैं। तो ऐसे में यदि आप एक बेस्ट वाटर हीटर और गीज़र लेना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि गीज़र कितने टाइप के होते हैं, किस रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन से टाइप का गीज़र बेस्ट होता है और कितनी पावर का और कौन से साइज़ का गीज़र आपकी फैमिली के हिसाब से बेस्ट होगा, तो आज इस वीडियो में आपको इन सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। साथ ही साथ मैं आपको हर एक कैटेगरी में अपने रिकमेंडेड बेस्ट वाटर हीटर और गीज़र इन इंडिया 2022 के बारे में डिटेल में बताऊंगा, ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप अपने लिए एक बेस्ट वाटर हीटर और गीज़र सेलेक्ट कर सकें। लेकिन यदि चैनल पर नए हैं और मुझको पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि गीज़र कितने टाइप के होते हैं। तो मार्केट में आपको मेनली 2 टाइप के गीज़र देखने को मिल जाते हैं, इलेक्ट्रिक गीज़र और गैस गीज़र। इलेक्ट्रिक गीज़र को फर्दर क्लासिफाइड किया जाता है 2 पार्ट्स में, स्टोरेज इलेक्ट्रिक गीज़र और इंस्टेंट इलेक्ट्रिक गीज़र। आइए सबसे पहले बात करते हैं इलेक्ट्रिक गीज़र की और उसमें बात करते हैं स्टोरेज इलेक्ट्रिक गीज़र की। जैसा कि इनके नाम से ही पता लगता है, ये स्टोरेज वाटर हीटर होते हैं। इनके अंदर एक वाटर टैंक होता है जिसमें वाटर भरा होता है, उसके अंदर एक वाटर हीटर लगा होता है जो वाटर टैंक में पानी को गर्म कर देता है और आपको हॉट वाटर मिल जाता है। इसके अंदर एक एनोड रॉड भी लगी होती है जो वाटर टैंक और वाटर हीटर की लाइफ को इन्हेंस करती है और उनको जंग लगने से बचाती है। साइज एंड पावर की बात करें तो इसमें आपको 6 लीटर, 10 लीटर, 15 लीटर और 25 लीटर वाटर टैंक कैपेसिटी के गीज़र मिल जाते हैं, जिनको आप स्क्रीन पर देखकर अपनी फैमिली साइज के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। इनमें आपको ज़्यादातर 2000 वॉट की पावर मिल जाती है। इनके एडवांटेज की बात करें तो इनमें आपको कई तरह के सेफ्टी फीचर मिल जाते हैं, जैसे थर्मोस्टेट एंड थर्मल कट ऑफ, मल्टी फंक्शनल सेफ्टी वाल्व, ओवरलोड प्रोटेक्शन, सुटेबल फॉर हाई राइजिंग बिल्डिंग एटसेट्रा, जिनकी हेल्प से इनको यूज़ करना और भी सेफ हो जाता है। ये सर्दियों में नहाने के लिए, स्पेशली शावर से नहाने के लिए बेस्ट होते हैं। इनमें आपको वारंटी ज़्यादा मिलती है और ये लंबे समय तक चलते हैं। वहीं इनके कॉन्स की बात करें तो ये स्लाइटली एक्सपेंसिव होते हैं एज़ कम्पेयर टू इंस्टेंट वाटर हीटर। तो दोस्तों, यदि आप अपनी फैमिली के लिए एक ऐसा वाटर गीज़र लेना चाहते हैं जिसको आप नहाने के लिए यूज़ कर सकें, जिसको यूज़ करना भी काफ़ी सेफ़ हो, जिसमें आपको वारंटी ज़्यादा मिले और जो लंबे समय तक आपको अच्छी हीटिंग परफॉर्मेंस देता रहे, तो स्टोरेज इलेक्ट्रिक गीज़र आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन जाते हैं। स्टोरेज इलेक्ट्रिक गीज़र में ये 2 ऑप्शन बेस्ट हैं। इसमें दूसरे नंबर पे आता है हेवल्स 15 लीटर वर्टिकल स्टोरेज वाटर हीटर। इसका प्राइस है 8000 के आसपास। इसमें आपको पावर मिल जाती है 2000 वॉट की, एनर्जी रेटिंग मिल जाती है 5 स्टार की और इसका साइज है 15 लीटर का, सूटेबल फॉर 2 to 3 पर्सन। इसमें आपको काफ़ी अच्छी वारंटी मिल जाती है। हेवल्स के इस वाटर हीटर में आपको थिक स्टील इनर टैंक मिल जाता है, जिसके ऊपर फेरोग्लास ड्राई पाउडर की कोटिंग की जाती है, जो इसके इनर टैंक को कोरोजन रेजिस्टेंस बना देता है, जिसकी वजह से ये वाटर हीटर हार्ड वाटर में भी आपको अच्छी हीटिंग परफॉर्मेंस प्रोवाइड कराता है। इसके अंदर आपको हैवी ड्यूटी एनोड रॉड और एंकल हीटिंग एलिमेंट मिल जाता है, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी और हीटिंग परफॉर्मेंस को और भी मजबूत बना देता है। इस वाटर हीटर के अदर फीचर्स को आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, हेवल्स की तरफ से ये गीज़र काफ़ी रिलायबल और अच्छा ऑप्शन है, आप इसको चेक कर सकते हैं। और नंबर 1 पे आता है AO स्मिथ 5 स्टार रेटेड 25 लीटर स्टोरेज वाटर हीटर। मॉडल नंबर आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। इसका प्राइस है 8500 के आसपास। इसमें आपको पावर मिल जाती है 2000 वाट की और एनर्जी रेटिंग मिल जाती है 5 स्टार की। इसकी कैपेसिटी है 25 लीटर की, सूटेबल फॉर लार्ज फैमिली। इसमें आपको काफ़ी अच्छी वारंटी मिल जाती है। दोस्तों, इस वाटर हीटर का इनर टैंक बना है हैवी गेज अलॉय स्टील से, जिसके ऊपर आपको ब्लू डायमंड ग्लास लाइनिंग कोटिंग देखने को मिल जाती है, जिसकी वजह से इसका इनर टैंक लंबे समय तक चलता है। इसमें आपको लॉन्ग लास्टिंग एनोड रॉड मिल जाती है, जो नॉर्मल रॉड से दुगना चलती है और अगेन इस वाटर की लाइफ को इन्हेंस करती है। इसमें आपको ग्लास कोटेड इंक अलॉय हीटिंग एलिमेंट मिल जाता है। साथ ही साथ
इस गीज़र के अदर की फीचर्स को आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये गीज़र स्टोरेज इलेक्ट्रिक गीज़र में एक बेस्ट ऑप्शन है जो आपको अच्छी हीटिंग परफॉर्मेंस प्रोवाइड कराएगा और लंबे समय तक चलेगा। आप इसको ले सकते हैं। अब बात करते हैं इंस्टेंट वाटर गीज़र की। तो जैसा कि इनके नाम से ही पता लगता है, ये इंस्टेंट वाटर हीटर होते हैं जो आपको इंस्टेंट हॉट वाटर प्रोवाइड कराते हैं। इनके अंदर कोई वाटर टैंक नहीं होता। इनके अंदर वाटर को डायरेक्टली हाई पावर वाटर हीटर से पास कराया जाता है, जिससे पानी गर्म हो जाता है और आपको हॉट वाटर मिल जाता है। इनमें आपको 3000 to 4500 वाट तक की पावर मिल जाती है और साइज मिल जाता है 1 to 3 लीटर पर मिनट का। इनके एडवांटेज की बात करें तो ये साइज में कॉम्पैक्ट होते हैं, एनर्जी एफिशिएंट होते हैं और अफोर्डेबल प्राइस पर आ जाते हैं और ये आपको इंस्टेंट हॉट वाटर प्रोवाइड कराते हैं। और ये बेस्ट होते हैं हाथ मुंह धोने के लिए और किचन के अदर कामों को करने के लिए जिसमें गर्म पानी यूज़ होता है, जैसे बर्तन धोना। वहीं इनके कॉन्स की बात करें तो इनकी पावर रिक्वायरमेंट थोड़ी ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, यदि आप एक ऐसा वाटर गीज़र लेना चाहते हैं जो आपको इंस्टेंट हॉट वाटर प्रोवाइड कराए, एनर्जी एफिशिएंट हो, साइज में कॉम्पैक्ट हो और जिसको आप हाथ मुंह धोने के लिए और किचन के अदर कामों करने के लिए यूज़ कर सकें, तो इंस्टेंट वाटर गीज़र आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन जाता है। इंस्टेंट वाटर गीज़र में ये दो ऑप्शन बेस्ट हैं। दूसरे नंबर पर आता है क्रॉम्पटन सोलेरियम नियो 3 लीटर इंस्टेंट वाटर गीज़र। इसका प्राइस है 2700 के आसपास। इसमें आपको कैपेसिटी मिल जाती है 3 लीटर की, पावर मिल जाती है 3000 वाट की और वारंटी मिल जाती है 2 ईयर ऑन प्रोडक्ट और 5 ईयर ऑन इनर टैंक की। इस वाटर गीज़र की आउटर बॉडी बनी है हाई क्वालिटी ABS प्लास्टिक से और इनर टैंक बना है स्टेनलेस स्टील 304 से। वहीं सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें आपको कैपिलरी थर्मोस्टेट, ऑटोमेटिक थर्मल कट ऑफ, प्रेशर रिलीज वाल्व और फ्यूजेबल प्लग जैसे 4 लेवल ऑफ सेफ्टी फीचर मिल जाते हैं जो इसकी सेफ्टी को इन्हेंस करते हैं। इस गीज़र के अदर फीचर्स को आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, क्रॉम्पटन की तरफ से इंस्टेंट वाटर गीज़र में ये वाटर गीज़र एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसको चेक कर सकते हैं। और नंबर 1 पे है हेवल्स इंस्टेनियो 3 लीटर इंस्टेंट वाटर गीज़र। इसका प्राइस है 3650 के आसपास। इसमें आपको कैपेसिटी मिल जाती है 3 लीटर की, पावर मिल जाती है 3000 वाट की और वारंटी मिल जाती है 2 ईयर ऑन प्रोडक्ट और 5 ईयर ऑन इनर टैंक की। इस गीज़र का इनर टैंक बना है हाई क्वालिटी थिक गेज SS 304 से और आउटर बॉडी बनी है शॉक प्रूफ ABS प्लास्टिक मटेरियल से, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी को काफ़ी मजबूत बनाते हैं। ये गीज़र 6.5 बार वाटर प्रेशर को हैंडल कर लेता है, जिससे आप इसको ऊंची बिल्डिंग में यूज़ कर सकते हैं। इस गीज़र के अदर फीचर्स को आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इंस्टेंट वाटर गीज़र में हेवल्स की तरफ से ये गीज़र एक बेस्ट ऑप्शन है, आप इसको ले सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं गैस गीज़र की। तो गैस गीज़र में LPG और PNG गैस का यूज़ किया जाता है पानी को गर्म करने के लिए। इनके अंदर माइक्रो कंट्रोलर, कॉपर ट्यूब्स, वाल्व और बर्नर लगे होते हैं। जब आप LPG और वाटर टैप को ऑन करते हैं तो माइक्रो कंट्रोलर फ्लो ऑफ वाटर को सेंस करते हैं और बर्नर को जला देते हैं, जिसकी वजह से कॉपर ट्यूब में घूमने वाला पानी गर्म हो जाता है और आपको हॉट वाटर मिल जाता है। इस तरीके से गैस गीज़र काम करते हैं। दोस्तों, गैस गीज़र में वाटर टैंक नहीं होता, इनके अंदर भी आपको इंस्टेंट हीटिंग देखने को मिल जाती है। वहीं इनके साइज़ की बात करें तो इनके ऊपर जो 5 लीटर और 6 लीटर लिखा होता है, उसका मतलब वाटर टैंक कैपेसिटी नहीं होता। उसका मतलब होता है कि वो गीज़र आपको 1 मिनट में उतना लीटर पानी गर्म करके दे देगा। इससे आप उसके साइज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसके अदर एडवांटेज की बात करें तो ये भी साइज़ में कॉम्पैक्ट होते हैं और अफोर्डेबल प्राइस पर आते हैं और इनको यूज़ करने के लिए पावर की ज़रूरत नहीं होती। वहीं इनके कॉन्स की बात करें तो इनमें आपको ज़्यादा ऑप्शन नहीं मिलते। ये डिज़ाइन में सिंपल होते हैं और इंस्टॉलेशन होने के बाद उतने अच्छे नहीं दिखते। तो दोस्तों, यदि आपके यहाँ पावर सप्लाई का इशू है तो गैस गीज़र आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन जाते हैं। गैस गीज़र में ये दो ऑप्शन आपके लिए बेस्ट हैं। इसमें नंबर 2 पे आता है हेवल्स फ्लैग्रो LPG वाटर गीज़र। इसका प्राइस है 6500 के आसपास। इसकी कैपेसिटी है 6 लीटर पर मिनट की और इसमें आपको 2 ईयर की वारंटी मिल जाती है। हेवल्स के इस गैस गीज़र में आपको हैवी ड्यूटी हीट एक्सचेंजर, डुअल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाल्व और बर्नर मिल जाते हैं, जो आपको इंस्टेंट हीटिंग प्रोवाइड कराते हैं और लंबे समय तक चलते हैं। साथ ही साथ इसमें आपको चाइल्ड लॉक सेफ्टी डिवाइस, फ्लेम आउट प्रोटेक्शन, लो वाटर प्रेशर और ओवरहीट प्रोटेक्शन जैसे की फीचर भी मिल जाते हैं।
दोस्तों हेवल्स के इस गैस गीजर की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और ये आपको अच्छी हीटिंग परफॉर्मेंस भी देगा, आप इसको चेक कर सकते हैं। और नंबर 1 पे है बजाज मेजेस्टी गैस वाटर गीज़र। इसका प्राइस है 5300 के आसपास। इसकी कैपेसिटी है 6 लीटर पर मिनट की और इसमें आपको 2 ईयर की वारंटी मिल जाती है। इसमें आपको गैस, वाटर, समर और विंटर सीजन के कंट्रोल स्विच मिल जाते हैं। दोस्तों बजाज के इस गैस गीजर में आपको पाउडर कोटेड मेटल बॉडी, फिल्टर फॉर वाटर इनलेट, कॉपर हीट एक्सचेंजर, एंटी फ्रीज डिवाइस, फ्लेम फेलियर डिवाइस, चाइल्ड लॉक, थर्मोस्टेट और 20 मिनट टाइमर जैसे मेन पार्ट्स और की फीचर मिल जाते हैं। दोस्तों बजाज का ये गैस गीजर सबसे ज़्यादा बिकने वाले गैस गीजर में से एक है और इसका कस्टमर फीडबैक भी काफ़ी अच्छा है और ये आपको अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ अच्छी हीटिंग परफॉर्मेंस भी देगा, आप इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी गीज़र और वाटर हीटर की। आशा करता हूँ इस पूरी वीडियो को देखने के बाद आप अपने लिए एक बेस्ट गीज़र सेलेक्ट कर सकेंगे। यदि अभी भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट में लेकर मेरे से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें, नमस्कार।